हाले शुरू भी नहीं हुए। और ट्रैक्टर दी वजह मैच केदा पता नहीं पहला 7 दा है ते भाई 12 दिखदा केदा 7 दा ते 12 दिखदा 7 दा बड़ी टीम दा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? तबीयत से ठीक हो सी? तो आज की वीडियो स्टार्ट थी पी है। वीडियो स्टार्ट सारे चैनल सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। साउंड बेहतरीन चल रहे पेन। पहला सेमीफाइनल जारी 102 ते 110 DNB ते ओवर 4-4 ही ने सोने हो 4-4 पहली गेंद शुरुआत ना खैर यार मुकदे पेन टूर्नामेंट थी 8 छड़े हो गए ना 8 दी थी ना पेन पहला सेमीफाइनल पहला सेमी 100 10 पहले सेमीफाइनल लत्त मैं बैठा भी गलत जगह तो लत्ता मैंने उत्ते भी रखनियां पैनियां ने। चलो जी पहली गेंद शुरू हो गई सेमीफाइनल दी 100 बाद पूछना वाइट सी ए टीम पहले केड़ी खेड़दी पई है 102 बैटिंग ते हां जी पक्की गल है 102 खेड़े पई है हां जी 102 दी बैटिंग और 110 दी 102 दी पहले बैटिंग 110 दी बॉलिंग। मैच जारी और शारी बड़े जोरदार मैच जबरदस्त क्या बॉल है यार क्या बॉल। हाँ जी अवाम खचा खच ग्राउंड बिल्कुल भरा पे चार्ज फेरे तो थोड़ा जूम कर देखें। अच्छा जी सेमीफाइनल बहुत अच्छा प्यारा शॉट शहजादे दे शहजादा अच्छी वाह जी वाह। ढोल वाला दी सहूलत मौजूद आज दी जाड़ी आज दिहाड़ी कुछ घंटे वास्ते नहीं जूम नहीं बता रही है। बिग सेमीफाइनल शॉट दो स्कोर हाँ जी वाइट गेंद ए जी शॉट जबरदस्त शॉट 6 रन 6 लगने के बाद वाइट गेंद जबरदस्त है जबरदस्त जबरदस्त 2 रन मुकम्मल एक और मौके थे 18 स्कोर थे गए। आतिफ बॉल कर रहे हैं एहतशाम सामना कर रहे हैं दूजा ओवर शुरू थी 18 स्कोर 5 ओवर का है मैच है एक और मुकम्मल 5 हाँ जी दूजा बड़ा मैच बॉलर भागे बहुत जबरदस्त बाउंस बॉलर भागे हाँ उतो है बंदा किराए ते मंगाया गया कमेंट्री वाला पक्का। अच्छा क्योंकि पहले 2 मैचों में भी किराए ते मंगाया थे बंदा जबरदस्त एक वाइट बाल नहीं टच होंदी शॉट जबरदस्त शॉट गई हो तो सफेद ध्यान हो तो सीधी मेहनत शो नहीं
ना भाई ना है। हाँ जी हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। ओ जबर ये किन्ना कुछ मेहमान खुसूसी का इस्तकबाल देना पे जो मैच जारी है। शॉट शॉट शहजादे दे शॉट जबरदस्त चक्का। हाँ जी हाँ जी वाइट जबरदस्त आहोन चले शॉट पर कैच भी हो सकता है अच्छे तरीके से। ओ कैच छूट गया। चढ़नी होनी स्पीकर वाले थे कि नहीं फिर रोला जबरदस्त। ओ वर्ड जबरदस्त बॉल जबरदस्त स्टैंड आंदा कोई छोटा मोटा शॉट जब हाँ स्टैंड आंदा या पिछो जेड़ा कवर फड़ी दा वो ले आंदा। सांग दा ओ दो बजेगी साढ़े जोर दी। ओ जबरदस्त मैं आ गया। तीन ओवर 45। चलो भाई शॉट त्रीजी ओवर दी पहली गेंद शॉट शहजादे सीधी गई शॉट। 51 स्कोर ठीक है जी। जेदा बल्ला हाथ से जड़िया होवे ना बल्ला जेदा बल्ला हाथ से टिकिया होवे ना अपना बल्ला ओ वाओ शारी जोर शोर दा जारी शारी है मैच। ओ लाइट मार गालां तो नहीं करने भी लाइट बंद करे इन्ना ही आख्या इन्होंने। वाह शारी और शारी जोर के साथ शॉट शहजादे। अज देर लगनी क्योंकि अज सेमीफाइनल है तसल्ली नाल बांध के बात करनी तसल्ली नाल इन्हें खेलना है वेख के बाल जा रही है। ओ मेरी हाथ फस गई ओए। जारी और शारी है बॉल जारी पहला वो बंदा इंजर हो गया है। बंदा इंजर हो गया गेंद लग गई बेचारे थे अल्लाह खैर करे। मीडियम फास्ट ओए पीछे हो के खलो ओए मैंने बैट पीछे घुमाया था मीडियम आखिरी वाइट। मैच विन करना है तो मैच मुक जांदा सीगा। अच्छी शॉट लगानी पड़ेगी अच्छी शॉट लगानी ही पड़ेगी। वाओ वाइट ठीक है बाउंस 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 वाइट अपना स्टैंड मीडियम शॉट शहजादे के शॉट नहीं होना क्या ड्रॉप कर दिया। शॉट शहजादे दे
Saudi and with it floodlight tournament is in Mashan. कॉल की थी तो है यार सर हम मेरे Shot. छक्का. चिट्टियां लाता Shot. शहजादे ने सिक्स छक्का. सारे काम जाओ जी जबरदस्त बॉलिंग और शूट नहीं होना. तो कल वाला काम किया ना नहीं बस मैच खत्म. अबर 87-10 टारगेट मिल गए जी. पहला सेमीफाइनल जारी उशारी जोर शोर नाल 87 का टारगेट और दूसरी टीम के अच्छे. पहला सेमीफाइनल मैच पहले बैटिंग 110 ने की 110 तो उन्हें टारगेट इधर 87 ते होन टीम आ गई 102 100 करने 87 का विन. अगर जीतती तो फाइनल वैसी हर सी तो घर का रास्ता देखती ते हुन देखो बॉलर उन्होंने क्या करे तो मेरे नाल साथ साथ हुआ. जी पहली गेंद शुरू जोरों शोर से. ओ चौका. ओए इतने बैट्समैन अली लेफ्टी ने उन्होंने नहीं चलन दिता. जरा चार्जर से जबरदस्त है. क्या बॉल यार बना देता है. जबरदस्त. क्या बॉल जबरदस्त यार. बॉल जबरदस्त. इस तरह बॉलिंग करेंगे तो जीत जाएंगे. जो बस भाई बाउंस बच गया भाई. जबरदस्त अभी तक बॉलिंग करते हुए. शॉट कैच. ओ ब्यूटीफुल कैच. जबरदस्त जिससे भी जबरदस्त कैच करते हुए. बड़ी अच्छी बॉलिंग करते हुए. इस तरह बॉलिंग करेंगे तो जीत जाएंगे. जबरदस्त बॉल. क्या बॉल. जबरदस्त बॉल. फिर सजेगा जबरदस्त बॉल. क्या बॉल. जबरदस्त बॉल. बॉल का पे जबरदस्त. क्या बॉल. जबरदस्त. क्या जबरदस्त बॉल करते हुए काका. और काका बॉल करते हुए फिर वाइड. काका सॉल. क्या बॉल. बहुत अच्छी बॉल. बहुत अच्छी जबरदस्त. ग्राउंड आवाम से भरा हुआ खचाखच बहुत दूर तक. जबरदस्त काका कैच. जबरदस्त. कोई बात. जबरदस्त काका भाई जबरदस्त बॉलिंग करते हुए. ओ वाइट. इंडिया शॉट. जबरदस्त. ओ बॉल यार. जबरदस्त बॉल करते हुए. केड़ी खेड रही है. 102 दे नाल 110 21 बीसी हो रहा. 21 बीसी है. इस तो बाद जरा मैच शुरू बड़ा जबरदस्त. 7 DNB 21 BC उन्होंने सेमीफाइनल दूसरा सेमीफाइनल से. जबरदस्त बॉल. मौलाना साहब आए बॉल करते हुए. कमाल की बॉल. जबरदस्त बॉल करते हुए. मौलाना साहब. ओ जबरदस्त बॉल करते हुए. मौलाना साहब तीसरी बॉल कराएंगे. वो क्या बॉलिंग करते हुए यार. क्या बॉल. बिल्कुल क्या बात है जी. मौलाना साहब
मौलाना साहब अच्छी बॉल करते हुए अब चौथी बॉल कराएंगे। शॉट है, जिस जगह सीटी बजेगी। आवाम इंजॉय करते हुए साउंड सिस्टम का अच्छे तराने खूबसूरत तराने चल रहे हैं। मौलाना साहब की 5वीं गेंद आने को है तैयार है। बॉल साजिम मौलाना साहब का बॉलिंग करते हुए अभी तक कोई शॉट नहीं लगने दी और आखिरी बॉल थी और वाइड कर। मौलाना साहब आखिरी बॉल करते हुए और अच्छी बॉलिंग करते हैं और फिर क्या बॉल यार, जबरदस्त। मौलाना साहब ने अच्छी अब तक कोई शो जबरदस्त बॉल करते हुए क्या बॉल करते हुए ओ जबरदस्त जबरदस्त बॉल करते हुए वो स्लो बॉल से जबरदस्त बॉल करते हुए काका वो जबरदस्त काका बॉल करते हुए शॉट। वाह क्या बात है, सगीर भाई की शॉट अच्छी शॉट देखने को मिली। काका बॉलिंग करते हुए शॉट 6 जबरदस्त। ओ बॉल यार क्या जबरदस्त बॉल। 102 की टीम ने ये सेमीफाइनल जीत लिया है और उन्होंने बैटिंग छोड़ दी है और जा रहे हैं। वाह जबरदस्त, 102 टीम के सेमीफाइनल जीते हुए अब बहुत अच्छा और दूसरा सेमीफाइनल होने को जा रहा है। जबरदस्त। अब चलते हैं दूसरे सेमीफाइनल की तरफ। पहला सेमीफाइनल मुकम्मल हो चुका है। अब से DNB की BC